નમસ્કાર વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલમાં નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે લીધે દિય ગયે વિકલ્પો મેં સહી વિકલ્પ ચૂન કર લીખીએ પેલો સવાલ કે કવિ કિસે ન કે લીધે કહતા હોય તો જવાબ ઓપ્શન બી ઇન્સાન કો બીજો સવાલ प्यासी कौन है तो जवाब આવશે ऑप्शन सी चट्टान. त्रिभुव पी नंबर ही पृथ्वी के वारिस होंगे यह उक्ति खाली जगह की है तो जवाब આવશે ऑप्शन ए बाइबिल चौथा सवाल भारत के नौवें राष्ट्रपति कौन थे तो जवाब આવશે ऑप्शन बी श्री शंकर दयाल शर्मा पांचवा सवाल शास्त्री जी ने अपनी शिक्षा कहां पूरी की तो जवाब આવશે ऑप्शन बी काशी विद्यापीठ में ત્યારબાદ प्रश्न नंबर 2 में से उचित शब्द रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अभी सूरज अप्पी हरी भरी धरती है ऊपर नील खाल है तो जवाब आता चौथु पर न प्यार हो तो जग सोना जलता खाल जगिया है तो जवाब रेगिस्तान पांचवू हर उदास खाल जगह का हक हो खिलती हुई बहार पर तो जवाब आंकन प्रश्न नंबर त्र निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहलू इंसान को बांटने से क्या तात्पर्य है तो जवाब आशे इंसान को बांटने से यह तात्पर्य है कि उसे छोटे बड़े उच्च नीच जाति और गोले कार्य आदि समूहों में विभाजित करना बीजू सागर भी तो यह में क्या पहचाने की बात की गई है तो जवाब आवश्य सागर भी तो यह पहुंचाने इस वाक्य में मनुष्य के साहस और शक्ति की बात की गई है कवि कहना चाहता है कि ऐसी कोई कठिनाई नहीं जिसका हल मनुष्य के पास न हो त्रीजो सवाल उजियाला कहा बंदी है तो जवाब आवश्य के कवि के अनुसार पूर्ण मानव समानता की मंजिल बहुत दूर है चौथा सवाल शास्त्री जी की लोकप्रियता का कारण क्या था तो जवाब आवश्यक शास्त्री जी की लोकप्रियता का कारण यह था कि वे हमेशा आत्मसंयम से काम लेते थे और अधिकारियों की अपेक्षा कर्तव्यों को अधिक महत्व देते थे पांचवा इस अंधड़ में साहस तोलो का क्या अर्थ है तो जवाब से इस अंधड़ में साहस तोलो का अर्थ है कि यह तुम्हारे साहस की परीक्षा का समय है ऐसे कठिन समय में ही मनुष्य को अपने आप को परखने का मौका मिलता है પ્રશ્ન નંબર ચાર નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજે છ ગુણ નો છે પહેલો સવાલ લાલ બહાદુર શાસ્ત્રી પર ગાંધીજી કે આદર્શો કા ક્યા પ્રભાવ પડા તો જવાબ આવશે લાલ બહાદુર શાસ્ત્રી કા જન્મ એક સાધારણ પરિવાર મે और उसी में उन कई परिवरिश हुई थी प्रधानमंत्री जैसे उच्च पद पर पहुंचने पर भी वे सामान्य ही बने रहे विनम्रता सरलता सादगी जनसेवा की भावना उनके व्यक्तित्व के अभिन्न अंग बन गई थी ये सारे गुण महात्मा गांधी के थे जो शास्त्री जी में अपने आप आ गए थे गांधी जी की तरह उन्होंने अछुतोद्धार कार्यक्रम भी चलाया इस प्रकार लाल बहादुर शास्त्री पर गांधी जी के आदर्शों का गहरा प्रभाव पड़ा ત્યારબાદ આગળનો સવાલ બીજો એની પહેલા એક જાહેરાત કે તારીખ રોજ તમારી જે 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 ધોરણની હિન્દીની એકમ કસોટી આવશે તેની પ્રશ્ન બેંક છે તેની પીડીએફ સોલ્યુશન તમને ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ નામની એપ્લિકેશન પરથી મળી રહેવાની છે અને તે વોટ્સઅપ પર પીડીએફ જોઈએ છે તો સિત્તેર છેતાલીસ બાવીસ બાવીસ ચોપન આ નંબર પર તમને મેસેજ કરીને મંગાવી શકો છો પ્રશ્ન નંબર બે कवि सागर को किस बात की अनुमति करार देना चाहता है तो जवाब से कभी सागर के तूफानी स्वरूप से नहीं डरता वह चाहता है कि नाविक भी तूफानी लहरों से भयभीत न हो कभी नाविक के अदम्य साहस के माध्यम से सागर को बता देना चाहता है कि सागर असीम है तो मनुष्य का साहस भी असीम है मांझी में वह शक्ति है जो सागर की तूफानी लहर को जवाब दे सकती है समुद्री तूफान से मानव ने कभी हार नहीं मानी इस प्रकार कवि सागर को इस बात की अनुमति कर देना चाहता है कि वह कितना भी रौद्र बने विषय के बारे में पत्र लिखिए तो यहाँ अपन ने अपेलू की आपने की हुई अपनी यात्रा या अपने लिए प्रवास का वर्णन अपने मित्र का पर... पत्र लिखिए तो मजा ना जवाब मैं तब लखी आपेलो વિદ્યાર્થી મિત્રો આ વિડીયો જોયો સાંભળ્યો અને સમજ્યા તે બદલ આપ સર્વ વિદ્યાર્થી મિત્રોનો ખૂબ ખૂબ આભાર આવા જ એક નવા વિડીયો સોલ્યુશન સાથે આપણે ફરી મળીશું ત્યાં સુધી વિડીયોને લાઇક કરી દેજો અને હા આપણી જે વોટ્સઅપ ચેનલ છે તેની અંદર જોડાઈ જજો જેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપવામાં આવેલી છે